वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो आज मुझे बुखार, तो मैंने लाया है खुद के लिए दवाई। आपको मैं दिखाता हूँ, 1 मिनट। सबसे पहला तो ये है, आपको अनबॉक्स करके दिखाना चाहता हूँ मैं। तो वो देख सकते हैं आप, हमारा मदरसा का देख सकते आप। ये रहा, मैं खुद के लिए लाया हूँ ये। तो अब बस खुलते हैं गाइस, खुल लिया, देख सकते हैं गाइस। ये है, तो इसको मुझे पीना है, पता नहीं कब पीना है, आज पीना है। बातें कर रहे हैं, तो डब्बा यहाँ यहाँ और यहाँ, और दूसरा ये है। गाइस, इन्हें बड़े डब्बे में एक चीज वही ना, क्या देखते हैं गाइस। 3 दिन का है, मगर कि मैं 1 दिन में खत्म कर दूंगा। चलो, तो मैं इतना ही बोलना चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ पर हमारा मदरसा का जनाब है, तो मैं आपको इतना ही बताना चाहता हूँ। तो मदरसा का मौलवी है, बहुत मारता है फोन पे देख रहे हैं, बहुत मारता है। तो इस वीडियो को एंड करते हैं यहीं। तो इस वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, और मिलते हैं वीडियो में। तब तक के लिए बाय।